आज पेशेंट को बांध के रखा है भाई, ताकि सुई लगा सके। जैसा कि आपने बताया था, मैंने उसको बांध के रखा है। अच्छा। आप किसी तरह से सुई लगा दीजिए बस। और भाग नहीं सकेगा भाई। टेंशन मत ले, इस बार तो साले को सुई लगा कर रहूंगा। ये मेरे साथ कंपाउंडर है ना, ऐसे ऐसे मरीज को रोज पकड़ता है। चलो भाई, वीडियो को लास्ट तक देखना भाई, लाइक करो, कमेंट करो, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दो भाई। खतरनाक खांसी है भाई, बहुत खतरनाक खांसी है भाई ये खांसी किसी को ना लगे भाई। और अभी तो रुको। डॉक्टर सबको भी हो गया खांसी भाई। डॉक्टर साहब तो निकल लिए भाई। वीडियो को सब्सक्राइब कर दो भाई।